हाँ जी। हेलो गाइस, हम साथ में पार्क में हूँ तो ये चलूँ अगली बार तो मैं नीचे हम किसका राज गट्टर है। मैं सोचा इस साइड से चलने पहले तो मैं यहाँ पे, लेकिन दूसरी बार मैंने खुद कर लिया। गाइस तो आज का मेरा मैंने सही से चलूँगा मैं और मैंने कर लिया तो अभी मैं पार्क में अगली बार तो मैं यहाँ से गिर गया था। मेरे हाथ पे दर्द होने लग गया था इसलिए। वाह भाई वाह, जबरदस्त। अभी मुझे हिचकी आ रही है बाबा। हिचकी का एक तरीका बताऊं? यस। इधर आओ, चेक करो आज किधर हिचकी आ रही है। देखते हैं, ये 3 फिंगर अपनी इधर लगाओ। किधर? 3 फिंगर, ये वाली 3 फिंगर इधर अपने, इधर हाथ पे इधर। हाँ ये आ रही है आपकी। हाँ अब अगर दर्द आएगा तब हो रही है। अब देखते हैं हिचकी रुकती है आपकी। रुक गई ना, है ना? देखे ये जादू की तरह काम करती है। ये रात मुझे भी लगी थी तो मैंने इस तरह किया तो वो रुक गई। वो कैसे आपने कैसे क्यों कि आपका तो पता ही नहीं। आके वो सब यहाँ पे गांध ध्यान से दूसरी साइड से आते। एकदम से मैंने एक वीडियो में देखा था ना कि हाथ के इस तरह 3 फिंगर लगा के चेक करें ना तो वो हो गया। तो मैंने ट्राई किया तो हो गया। अभी आप कह रहे थे आपको हिचकी आ रही है तो देखो मैंने किया तो आपका भी सही हो गया। आपने नहीं किया, जिसने ये वीडियो बनाई थी उसने। हाँ उसने ही किया, उसने ही मुझे वजह से हुआ है। हाँ उसकी वजह से हुआ जी, मेरी वजह से नहीं हुआ। पूरा हाथ लगाए बिना ही किया देख के ध्यान से। बाबा हाँ जी, आपने ना हाथ लगाए बिना ये कंप्लीट किया था। मैं अभी देख रहा हूँ। अब भी ये जला भी नहीं गिली। पहली बार ट्राई की थी। अब भी बारिश हुई है ना, स्लिप भी हो जाता है ध्यान से। चार का जूस करती फिर 2 का जूस करती फिर एक आता हूँ। 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 90, 50, आ जाओ मूसा जी। हम चार सीढ़ियाँ एक बार में 2 सीढ़ियाँ छोड़ के चढ़ सकते हैं। अच्छा वो कैसे? ऐसे तो मैं ही चढ़ पाते हैं, लेकिन अगर हम इधर खड़े हो तो हम थोड़ा आगे आ जाएंगे। ऐसे करके ये देखो। वाह भाई वाह। हेलो गाइस, मैं स्लाइड लूँगा। हेलो गाइस, हेलो। आ जाओ ना, बस करो।
चलें आ जाएं मूसा, चलें बस घर आ जाएं जल्दी से।